वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और आज मैं आपको बताऊंगा हम कैसे अपनी नेम वाली रिंगटोन बना सकते हैं। मैं इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पहले हमने जाना है नेम रिंगटोन पर और यहाँ पर हमने अपना नेम एंटर करना है और इसमें से हमने रिंगटोन चूज़ करनी है। ये देखो, Sunny, you have a call. Sunny, you have a call. और मैंने एंटर से किया है नेम रिंगटोन। ये दिखना, यहाँ पर हमने अपना एंटर नेम करना है। फिर से someone is calling you, you have a call, you just receive a text message, add your custom message, someone is calling you। और फ़ोन बेल हम करेंगे आईफोन रिंगटोन, मेक रिंगटोन जनरेटिंग हो रही है। ये टाइम ये बन गई, सुनना। Ansh, someone is calling you. ये देखो, Ansh, someone is calling you. Ansh, someone is calling you. बस हमने अब डाउनलोड Ansh, someone is calling you. Ansh, someone is calling you. Thank you for watching my new video. Like, subscribe and share my YouTube channel.